हेलो गाइस, वेलकम ऑन माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। यहाँ पे कुछ कैंडिडेट्स के नाम दे रखे हैं और इनका जो टाइपिंग टेस्ट है यहाँ पे रिगार्डिंग द टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर फॉर द पोस्ट ऑफ यूआईटी ऑन ट्रेनी बेसिस ऑन कंपनसेटेड ग्राउंड्स। तो यहाँ पे इट इज़ इन्फॉर्म यू दैट द डिप्टी डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन सेकेंडरी शिमला डिस्ट्रिक्ट शिमला हैज़ फिक्स द डेट ऑफ टाइप ऑन कंप्यूटर ऑन 13/2/2026 for the appointment of post of GIT on trainee basis on compensation grounds. Hence, you are directed to appear in offset type test at the Government Industrial Training Institute Shimla on 13/2/2026 at 1:30 p.m. sharp, along with identity proof and one latest photo पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं इन कैंडिडेट्स को, यहाँ पे 15 जो कैंडिडेट्स दे रखे हैं कंपनसेटेड ग्राउंड्स पे, इनको जेआईटी पोस्ट के लिए इनका कंप्यूटर टेस्ट होने जा रहा है, जिसकी डेट जो है वो 13 फरवरी 2026 रखी गई है। और ये था आज का वीडियो। यहाँ पे नेक्स्ट जो आप इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं इनको आप पढ़ सकते हैं। तो इस तरह के वीडियो अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक यू।